हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं निहारिका आपका अपने यूट्यूब चैनल मदर केयर में एक बार फिर से स्वागत करती हूँ। तो आज मैं एक बहुत ही कॉमन टॉपिक के बारे में बात करने वाली हूँ। तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। और अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसे अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर करना ना भूलें। तो चलिए मैं आपको बता दूं कि आज का जो टॉपिक है वो है कफ और कोल्ड। ये न्यू बॉर्न बेबी या फिर छोटे बच्चों में बहुत ज़्यादा कॉमन हो चुका है। तो आज हम बात करेंगे कि कफ और कोल्ड का सिम्टम्स क्या है, हमें उसे कैसे रोकना है, कैसे बचाना है और कब हमें डॉक्टर के पास जाना है। तो सबसे पहले जो कफ और कोल्ड है वो मुंह, नाक और गले का एक वायरल इन्फेक्शन है जो कि छोटे बच्चों में वीक इम्यून सिस्टम की वजह से होता है। तो अगर आपको ऐसा लगता है कि कफ और कोल्ड मेरे बेबी को हो चुका है तो आपको बिल्कुल भी पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जब हम नए नए मदर बनते हैं, माँ बनते हैं, तो हम छोटी छोटी चीज़ों को लेके बहुत जल्दी घबरा जाते हैं। तो आपको पेशेंस रखना है, बिल्कुल पैनिक नहीं होना है। और आपको अगर आज मैं जो बात बताने वाली हूँ, आपको अगर ऐसा लगता है कि ये सारे सिम्टम्स आपके बेबी में दिख रहा है तो आपको डॉक्टर से कंसल्ट करना है। तो सबसे पहला जो सिम्टम्स है वो है कि अगर आपके बच्चे का बॉडी टेम्परेचर 101 डिग्री से ज़्यादा है, उसको खांसी हो रही है, हल्की हल्की खांसी हो रही है पर वो रुक नहीं रही है, उसकी आंखें लाल हो रखी है, उसका गला खराब है, उसे भूख नहीं लग रहा है, वो ब्रेस्ट फीड नहीं कर रहा है अच्छे से, वो रात को अच्छे से सो नहीं पा रहा है, उसे सांस लेने में तकलीफ हो रही है, तो आपके बेबी को कफ और कोल्ड की परेशानी हो गई है। आपको ये सारे सिम्टम्स अगर दिखते हैं अपने बच्चे में तो आपको इमीडिएटली डॉक्टर से कंसल्ट करना है। और आपको क्या क्या सावधानियां बरतने की ज़रूरत है वो हम बात कर लेते हैं, क्योंकि कफ और कोल्ड जो एक प्रॉब्लम है वो एक कम्युनिकेबल और वायरल डिजीज है। ये छोटे बच्चों में किसी भी जैसे एयर पॉल्यूशन से हो सकता है, किसी भी चीज़ों से उसे इन्फेक्शन हो सकता है। और अगर आपको जुकाम हो रखा है या आपके फैमिली मेम्बर में किसी को भी कफ और कोल्ड की प्रॉब्लम हो रखी है तो आप उसे उन्हें अपने बच्चों से दूर रखें, अपने बच्चे को उनसे दूर रखें, क्योंकि मैंने पहले भी बताया कि जो कफ और कोल्ड है वो एक कम्युनिकेबल डिजीज है। ये एक दूसरे के संपर्क में आने से भी हो जाता है। तो आप इस बात का बहुत ज़्यादा ध्यान रखें कि आप अपने बेबी को दूर रखें। अगर आपको भी हो रखा है तो आप भी थोड़ा सा, अगर आपको कफ और कोल्ड की परेशानी हो गई है तो आपको बहुत सारा होम रेमेडीज ट्राई करना चाहिए अपने ऊपर, जिससे आपके बच्चे को ये इन्फेक्शन जल्दी से ना लगे, क्योंकि मदर को अपने बेबी से दूर रखना बहुत ज़्यादा पॉसिबल नहीं हो पाता। तो आप कफ और कोल्ड होने से अपने आप को बचाएं अगर आप एक ब्रेस्ट फीड मदर हैं तो। और उसके बाद आपको क्या करना है कि अगर आपके बेबी को कफ और कोल्ड वैसे तो अगर आपके बेबी को कोल्ड हो रखा है तो वो अपने आप ही ठीक हो सकता है, लेकिन अगर आपका बच्चा 3 महीने से छोटा है और उसे 3 दिनों से ज़्यादा दिन तक कफ और कोल्ड हो रखा है तो आपको डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत है। और उसका बॉडी टेम्परेचर अगर 100 डिग्री से ज़्यादा है, उसे सांस लेने में परेशानी हो रही है, उसे खांसी आ रही है, तो आपको डॉक्टर से मिलने की ज़रूरत है। और आपको प्रिकॉशन क्या क्या लेना है, तो आप उसे ज़्यादा से ज़्यादा आराम करने दें, उसे ज़्यादा से ज़्यादा दूध पिलाएं और उसका जो सर है वो हमेशा तकिए के ऊपर रखें ताकि उसको सांस लेने में परेशानी ना हो। उसके अलावा आप विक्स वेपर का इस्तेमाल कर सकती हैं उसके चेस्ट पे, उसके बाद उसके फोरहेड पे विक्स का मालिश करें, उसके पैर के तलवे में विक्स का मालिश करें, उससे उसे काफ़ी आराम मिलता है। उसके अलावा बहुत सारे होम रेमिडीज हैं जो आपको आपके घर के बड़े बूढ़े बता सकते हैं। मैं अलग से एक पूरे बहुत सारे होम रेमिडीज है जो कफ और कोल्ड में काम करते हैं, तो मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगी, क्योंकि अगर मैं इसमें आपको होम रेमिडीज बताने लग गई तो ये वीडियो काफ़ी बड़ा हो जाएगा। तो मैं अलग से आपको कफ और कोल्ड का होम रेमिडीज का एक वीडियो लेकर आऊँगी, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा कॉमन है।
तो आज के वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे शेयर करें। तो मैंने ये वीडियो इसलिए बनाया क्योंकि मैं इस प्रॉब्लम से बहुत ज़्यादा परेशान हो चुकी हूँ। मेरा अभी 8 मंथ का जो बेबी है उसे बहुत ज़्यादा कफ और कोल्ड की परेशानी रहती है। तो मैं नहीं चाहती थी कि जिस परेशानी से मैं गुज़री हूँ उस परेशानी से कोई और भी गुज़रे, इसलिए मैंने सोचा कि मुझे इस पर एक वीडियो बनाना चाहिए, आपसे बात करना चाहिए। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मुझे इजाज़त दें और मैं आपसे मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में कुछ और इन्फॉर्मेशन के साथ। आज के लिए इतना ही। टेक केयर एंड बाय।